बच्चे ये ले तेरे लिए बॉल, तू भी ले और तू भी ले। अरे वाह, चलो हम ये बॉल घर पे ले चलते हैं। अरे रुको रुको बच्चों, बेटा जल्दी से ये बॉल नीचे फेंक दे। बाप रे, इसके अंदर तो बॉम्ब था। बेटा तू भी अपनी बॉल नीचे फेंक दे। बच्चे आज तो तू बच गया। टकलू लखा, अब तू भी जल्दी बॉल फेंक दे। नहीं अंकल, ये मेरी बॉल है, मैं इसे नहीं फेंकूंगा। ओए टकलू जल्दी बॉल फेंक, नहीं तो कुछ भी गलत हो सकता है। नहीं, मैं नहीं फेंकूंगा। टकलू लखा, मैं बॉल नहीं मॉन्स्टर हूँ, जल्दी से तुझे खा जाता हूँ। बच्चों, हमें अनजान लोगों से कोई भी चीज नहीं ले